स हवस, इदार माल दौलत अगर ये सारा कुछ छोड़ के आई यजी सैदना इमाम हुसैन के कदमों में फट जाता और कहता हज़ू मुझे कुछ भी नहीं चाहिए बस आप चाहेंगे मैं लानत भेजता हूँ हर चीज़ पर ना इतनी सी बात थी दो मिनट की यही था ना मसला ये हवस हबसा गुलाम नफ्स पलीत हस ये अंदर जब बैठा हुआ है हमारे मुझ, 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 दुश्मन हर वक्त अपनी चलाता है ख्वाहिशा पैदा कराता है आगे से आगे आगे से आगे नबी पाक सल्लल्लाहु वसल्लम ने इरशाद फरमाया हदीस है कि दुनिया मुर्दार है इसको चाहने वाले कुत्ते हैं दुनिया मुर्दार, इसको चाहने वाले इसकी ख्वाहिश रखने वाले क्या हैं कुत्ते हैं तो हमने इंसानों में शामिल होना है ये और कराम बुजुर्ग दीन का यही तो मामला था इनके बेबी बच्चे दुनियादारी मसाइल ज़िंदगी के यही थे ये भी शबो शबो रोज थे सुबह दोपहर शाम यही सारा कुछ खाना पीना लेकिन मसला क्या है उन्होंने अल्लाह के ताबे होकर ज़िंदगी गुजारी और हम नफ्स के ताबे होकर गुजार रहे हैं ये नफ्स जो है ये इंसान का इतना बड़ा दुश्मन है कि कब्र तक इसका पीछा नहीं छोड़ता हर वक़्त हर वक़्त अपनी एक ख्याल आ रहा है दूसरा जा रहा है एक आ रहा है दूसरा जा रहा है। तो मौलानूम रहमतुल्ल फरमाते हैं चेस्त दुनिया दुनिया क्या है अस खुदा गाफिल बुदन खुदा से गाफिल होने का नाम दुनिया है नेक माशो नुकराओ जन। ये सोना चांदी माल दौलत पैसा बीवी बच्चे ये दुनिया नहीं है दुनियादारी किसको कहते हैं अल्लाह से हटा कर दिल को दुनिया की तरफ लगाना दुनिया में खपाना ये है दुनियादारी दुनिया की मोहब्बत बच्चे नबियों के भी थे वलियों के भी थे उनकी भी शादियां हुई थी कारोबार नबी भी करते थे पैगंबरों ने भी किए रसूल पाक भी करते थे सहाबा कलाम भी तजारत भी करते थे जॉब भी करते थे सारा कुछ करते थे मगर ये दुनिया नहीं है चेस्ट दुनिया खुदा गाफिल बुदन अल्लाह से गाफिल होने का नाम दुनिया है हथकार की तरफ रहे और दुनिया के काम भी चलते रहे इसको कहते हैं इसको कहते हैं ये दुनिया के काम उनके रास्ते में हायल नहीं होते थे दुनिया के काम भी होते रहते थे और वलायद के दर्जों पर भी पहुंच गए अल्लाह से मुलाकातें भी करके आए बीवी बच्चों के साथ भी घर में बैठे ऐसा ही है ना तो हमारे साथ क्या प्रॉब्लम है? हमारे साथ मसला ये है कि हम बज़ाहिर रसूल पाक के धाद मोहब्बत के दावे करते हैं बज़ाहिर शहदय करबला अहल बैत कराम पंजतन पाक साहबा कराम नबियों बलियों से मोहब्बत, जुबानी कलाम है लफाजगी मगर प्रैक्टिकल इसके उलट प्रैक्टिकल जो हमारा है बिल्कुल इसके अपोजिट है हम हर वक्त जो है हमारे अंदर कितने बुत हैं वो है ना हसीन साताओ रंगी है दास्तान हरम नहाय इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल, इब्तदा इस्माइल और इंतहा हुसैन वो भी कुर्बानी ये भी कुर्बानी ये अल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है इस्लामी साल का पहला महीना कौन सा होता है मुसलमानों हराम से हमारा सन हिजरी इस्लामी साल शुरू होता है और आखिरी कौन सा महीना जो उधर जो ईस्वी है वो होता है दिसंबर और इधर होता है ज़ुलज उधर होता है जनवरी इधर होता है मुहर्रम तो मुहर्रम से आगाज हो गया ये चौदह सौ चवालीस का और चौदह सौ तैंतालीस में ख़त्म हो गई वो साल ख़त्म हुआ तो दर से कुर्बानी ये साल शुरू हुआ तो दर से कुर्बानी इधर भी कुर्बानी अल्लाह मांग रहा है उधर भी कुर्बानी कुर्बानी की याद है ना लफ्स की कुर्बानी इसके ऊपर छुरी चलाना ये बड़ा मुश्किल काम है इसके ऊपर और वफ़िक्र करें चलने की कोशिश करें आच्ता, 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 फिर कामयाबी हासिल होगी तो अपना चेक एंड बैलेंस करते रहा करें हमारे अंदर तीन सौ साठ बुत मौजूद हैं इसको निकालें रसूल पाक अलैहि वसल्लम ने काबे को बुतों से आज़ाद किया था तो वो बुत कौन कौन से हैं हसन किन्ना, कीन्नाफाक गरूर तकबर चुगली गिबर अना गुस्सा चुगलियाँ तेरी मेरी झूठ बहतान, लड़ाइयां, झगड़े फसाद अनापरस्तियाँ जाते बातें ये सारे बुत हमारे अंदर हैं तो ये जो दिल है ये अल्लाह का घर है इसको बुतों से पाक करना ये सुनत मोहम्मद और रसूल अल्लाह सल्लम ने अगर रसूल से मोहब्बत है तो काबे को पुतों से पाक करें तो ये निकालते जाएँ एक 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 करके एक साल में तीन सौ साठ खत्म हो जाएंगे लेकिन कोशिश जारी रखे हरकत में बरकत है यही तो इम्तिहान है ये दुनिया अल्म, दुनिया हजरत आखिर दुनिया आखिरत की खेती है यहाँ पर हम क्या करने आए हैं इम्तिहान देने आए हैं इम्तिहान किस चीज़ का है कि आपके अंदर दो दोवतें हैं नफसानी और रहमानी इन दोनों का इम्तिहान है कि आप किसके साथ खड़े हैं आप यजीदियत के साथ खड़े हैं कि हुसैनीत के साथ खड़े हैं बस जिन्होंने इन बुतों को बाहर निकाल दिया फेंक दिया काबे को पाक कर दिया तो जहां सफाई वहां खुदाई तो वहां खुदा जाहिर हो गई जिन्होंने इन बुतों को बाहर निकाला वो हस्तियों को हम क्या कहते हैं बाबा फरीदुलद्दीन गंजय शकर ख्वाजा मोहनदीन जीश्तीजमेरी ख्वाजा निज़ामुद्दीन ओलिया महबूब इलाही ख्वाजा मोहम्मदीन शाह मलंगी बाबा ऊलिया हजरत भाई अजीज़ बस्तामी, जुनाद बगदादी बशर हाफी कलंदर, बहाउद्दीन जिक्रिया मुल्तानी मुजद्द अलफानी जुन्नून मिसरी राबा बसरी इन हस्तियों ने क्या किया था